ये व्हाट्सअप गाइस के हिसाब से हम लोग वेलकम बैक टू द गेम प्ले वीडियो। तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो आपको पता होगा पिछली वाली एपिसोड में हमने हमारा न्यू गोल्डन मेंशन खो दिया था, पर हमने नया घर बना लिया है। मैं आपको नहीं दिखा सकता, बहुत रात हो गई। पहले मैं सोने को चाहता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। मैं नीचे देखूंगा, मैं आपको अभी रिवील नहीं करने वाला। टिंग। तो guys, you are ready to my new house। बस नया घर दिखाता हूँ आपको। तो गाइस यहाँ पे मैंने वाटर फ्लो लगाया है, ऐसे टाइम पास अच्छा दिखने के लिए। तो गाइस अपना बहुत ही बड़ा मेंशन है, पर हम पहले ये जो कंप्लीट करना है मेरे को, नेदर पोर्टल की सीढ़ियाँ। चिंग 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 चिंग। अबे तेरी। तो गाइस गलती से हमने दूसरा ब्लॉक तोड़ दिया, पहले हम ये तोड़ देते हैं। ओके अपने पास 1 2 3। ओके मेरे को यहाँ से नीचे चलता हूँ, मेरे को यहाँ पे आता है। तो गलती से भाई बहुत तगड़ा डैमेज पड़ा है। और मैंने जो ये निकाला है ना, मतलब जो वाव इसने आ रही है माइनक्राफ्ट की, मतलब कट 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 तोड़ते हैं ना कुछ, उसकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो क्योंकि मेरा जब मैं वो आवाज़ रखता हूँ ना, तो मेरा आवाज़ ठीक से आपको सुनाई नहीं देता है, इसीलिए मैंने वैसा किया है। और कोई बात नहीं। यहाँ पे अपना मस्त से नेदर पोर्टल है। अब देखो भाई कितना बड़ा, चलो व्यू देखते हैं। तो गाइस रुको 2 मिनट। हाँ 9 मिनट। हाँ अगर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए तो बताओ, चाहिए कि मैं बैकग्राउंड म्यूजिक रख रहा हूँ ना भाई, आपको पीछे चल के एकदम व्यू दिखाता हूँ। भाई साहब ऐसा लग रहा है भाई कौन सा महल है। भाई महल तो नहीं कह सकते, पर मस्त सी तगड़ी चीज मैंने बनाई है। उस दिन मैंने वीडियो एंड की, अपलोड की, तो जल्दी से मैंने घर बनाना स्टार्ट किया। मेरे को 2-3 दिन तो लग गए भाई। और सॉरी फॉर ट्यूसडे और वेडनेसडे को वीडियो नहीं आई। सॉरी फॉर वेडनेसडे और ट्यूसडे को वीडियो नहीं आई, बिकॉज ऑफ जो मैंने गलती से एक मिस्टेक की थी, जिसमें मेरे को वही सब सामान, तो क्या बता रहा था गाइस, मैं भूल गया। 2 मिनट। ओके ओके ओके। तो यहाँ पे स्टोन ब्लॉक लगा। मैं बोल रहा था कि मेरे वीडियो में कि मैं माइनक्राफ्ट के कुछ काम कर रहा था, लाइक यही बना रहा था। मेरे को 2 दिन लगे। आज थर्सडे को मैंने सुबह वीडियो अपलोड कर डाली है। तो बस अभी हम लोग कुछ करने वाले हैं। आज से हम लोग अपना घर दिखाने वाले हैं। चलते हैं अंदर। यहाँ से ये अपने कुछ शीप से थोड़े से पकड़ के लाया हुआ है, कुछ और है। अब पीछे की साइड आपको दिक्कत है। यहाँ पे आ चुका हूँ। यहाँ पे मैंने बनाया है अपना कुछ ये फार्म शीप। गाइस मतलब काऊ मंगाया है मैंने कुछ, कि अपने को खाने की जरूरत है, खाना खाना चाहिए ना अपने को खाना, तो उसके लिए अपने इतना सही घर है। वो पे गेट देख रहे हो ना, कुछ तो है जो 100 सब्सक्राइबर कर लगा, वो रिवील हो जाए आराम से रिवील। तो गाइस आपको कैसा लगा ये वीडियो फटाक से बताओ। पहले हम लोग कुछ बाहर चलता हूँ बाहर। अभी नेदर पोर्टल में जाके एक बार कौन सा नेदर पोर्टल है देखता है जरा। बहुत ही मेहनत लगी भाई इसको बनाने में, सब सर्वाइवर बोल रहे हैं। यहाँ पे आसपास एक
तेरी बच गया। यहाँ आसपास ना कुछ रेड सैंड डेजर्ट है, वहाँ से मैंने कुछ रेड सैंड बना की है। तो चलता हूँ नेदर पोर्टल। अभी कौन सा नेदर पोर्टल, वही कनेक्ट हो गया तो मजा ही आ गया भाई। ये कुछ अलग सा ही है भाई। सोल सैंड पे मैं बहुत स्लो चल पा रहा हूँ भाई। ये कौन सा पोर्टल है भाई? ऐसे लग रहा है मैं माइनक्राफ्ट में आ गया हूँ माइनिंग करने भाई। मजा ही आ गया। सो गाइस मजा ही आ रहा है यार। अब तेरी लावा लावा, अरे लावा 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 लावा, मेरे को पानी दे दो पानी। अब चलना यार, कितना धीरे चल रहा है। चल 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 चल, आग बुझ जा। तो गाइस मजा ही चाहिए अपना प्यारा सा वर्ल्ड। तो हम लोग विलेज टाउन भी बनाने वाला आपके सामने। विलेजर ढूंढ के हम आएंगे, ठीक है? हम फ्री में नहीं, विलेजर ढूंढेंगे। सो अगर आज के वाली वीडियो में बस इतना। कोई इसके अगले वाले एपिसोड में आएगा ना, वो पता नहीं कब आएगी, पर आएगी, जल्द आएगी। उसके नेक्स्ट वाले माइनक्राफ्ट के एपिसोड में हम लोग बनाने वाले विलेज टाउन। तो बस आज के वाले वीडियो में बस इतना है। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से वीडियो को जगह लाइक कर देना। तो फटाफट से वीडियो को जगह लाइक कर देना। चैनल पे नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बेल नोटिफिकेशन पर सेट कर देना, क्योंकि मेरे हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन अब तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। सब्सक्राइब करना, ठीक है? सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।